all these things. Okay, no problem. Good. Now, ये सबको दिखाई दे रहा है इधर, उधर वाले को दिख नहीं रहा होगा सर, कुछ स्पेशल है इसलिए. आई हैव अ डिवाइस जिसमें चार वायर है. ओके, चारों वायर के नाम मैंने ए बी सी डी रखे हैं. क्लियर. ऑन द अदर हैंड, ऑन दिस डिवाइस ऑल्सो वी हैव रिटन ए बी सी डी ए बी सी डी ए बी सी डी ए बी सी डी. क्लियर. नाउ द फ्यूचर ऑफ दिस डिवाइस इज, फीचर ऑफ दिस डिवाइस इज इफ यू विल कनेक्ट दीज थ्री वायर्स टू जीरो वोल्ट एंड दिस वायर टू 12 वोल्ट. इफ यू विल कनेक्ट थ्री वायर्स टू जीरो वोल्ट एंड वन वायर टू 12 वोल्ट, दिस पॉइंटर विल पॉइंट टुवर्ड द सेम वर्ड. मीन्स इफ यू हैव ए कैरेक्टर ए हेयर, इट विल पॉइंट टुवर्ड्स ए. इफ यू विल कनेक्ट 12 वोल्ट टू बी, द पॉइंटर विल पॉइंट टुवर्ड्स बी. सिंपल फीचर है. आप पोटेंशियल चेंज करते हैं वायर पे एंड the pointer will change its orientation. Clear? Now, let's do something. Can you see something? It's rotating. Do you know the name of this device? Stepper motor. Okay? The concept is clear कि stepper motor कैसे work करता है? Now, if I want to rotate a stepper motor through my microcontroller, what I will do? Very simple. Connect it like this. Select four pins, connect it to L293, connect the stepper motor. Now, just by changing the value of variable, you can rotate this motor. The speed of motor will depend upon the time delay between two values. The angle of rotation will depend upon the number of change. आप पांच बार चेंज करेंगे तो जितनी स्टेप्स में मूव करता है, फाइव स्टेप रोटेट करेगा. क्लियर. सो जस्ट बाय चेंजिंग दिस वैल्यूज यू कैन रोटेट अ स्टेपर मोटर. सिंपल मोटर रोटेट कर ले रहे, स्टेपर मोटर भी रोटेट कर ले रहे. ओके, सर्वो मोटर, सर्वो मोटर इट्स लिटिल डिफिकल्ट टू रोटेट यूजिंग दिस मच थ्योरी. ओके, सो मैं वो नहीं बता पाऊंगा. Now coming to other devices like anything, bulb, fan, TV, radio, AC, anything you want to control, very simple option. This is the basic electronics you will find at your home. This is plug, this is a switch, this is a bulb. This much electronics everyone know how to connect a bulb, a switch and 220 volt. If you press the switch, the bulb will glow. Clear? Now, instead of a simple mechanical switch means जो वहां लगे होते हैं जिनको आप mechanically या physically switch on और switch off कर सकते हैं. Okay? Instead of that switch, I will have a special switch जिसमें कोई mechanical arrangement नहीं है उसको press करने का, but there is a electrical arrangement. We have two extra wires. We have two extra wires. To activate this switch, whenever you will give a 12 volt supply on those two wires, whenever you will give a 12 volt supply on those two wires means these two wires, the switch will get activated and bulb will glow. It means to switch on the bulb, आपको उसमें 12 volt की supply देनी होगी. आप उसमें press करने के लिए कोई arrangement नहीं है. This device is called relay. Clear? Connect it like this. That's all. So using a L293 or similar type of thing and a relay, you can control any equipment, any device, anything. Even if you want to switch on or switch off a factory, you need a bigger size relay. That's all. आप उसको switch on or switch off कर सकते हैं just by programming. Like आपको सारे रोड लाइट्स कंट्रोल करने हैं, आप उनका जहां भी स्विच है उसको हटा के एक रिले लगा दीजिए, एक माइक्रो कंट्रोलर डालिए, उसमें प्रोग्रामिंग कीजिए कि सुबह 5 बजे वो स्विच ऑफ हो जाए, शाम को 6 बजे स्विच ऑन हो जाए. और इफ यू हैव अ सेंसर, जस्ट इंस्टॉल अ सेंसर,
वो सनलाइट को डिटेक्ट करेगा, जब भी सनलाइट की इंटेंसिटी कम होगी इट विल स्विच ऑन, एंड इंटेंसिटी हाई होगी इट विल स्विच ऑफ. ओके, सेंसर इंटरफेसिंग वी विल लर्न. द नेक्स्ट थिंग विच वी विल लर्न इज सेंसर इंटरफेसिंग. ओके, क्लियर है? गुड. सो दैट्स ऑल. आर यू कंफर्टेबल? मीन्स कुछ ज्यादा तो नहीं हो रहा है? कैन आई कंटिन्यू? ब्रेक की जरूरत है? नहीं, चलिए ठीक है. फाइव मिनट. ओके, तो नेक्स्ट लेट्स सी हाउ वी कैन यूज इक्लिप्स. ओके, सो व्हेनेवर यू विल रन इक्लिप्स यू विल हैव अ विंडो लाइक दिस. In this window, this part is called workspace. This is the editor part and this is terminal part. Means here you will see some comments, some terminal things, the background coding going on. Okay. Now, to start with, you need to create a project here. The procedure is little lengthy, so I will not explain here. We will provide you a booklet जिसमें कि पूरा प्रोसीजर स्टेप बाय स्टेप दिया हुआ है. यू कैन रीड दैट बुकलेट स्टेप बाय स्टेप एंड यू कैन डू थिंग्स. ओके, सो हियर आई विल जस्ट गिव यू अ डेमो इन वेरी शॉर्ट. यू कैन क्रिएट न्यू सी प्रोजेक्ट, गिव सम नेम. Next, it will ask for the name of the program, microcontroller, which microcontroller you are going to use. And finally, after selecting, you can click on finish. It crashed. Okay, so it created a project here. In this project, you need to create a C file, new C source file. Okay, you can give any name, .c, extension must be .c, abcd.c, project.c, myfile.c, main.c, anything. And click on finish. Okay, it will open a file in this window. Clear? Now, in this window, you can write your code. Code means hash include, you are familiar with this word, the library. Default library which we use for C is stdio. Here we will use avrio. avr/io.h. Okay, this is the default library. Next, we can start writing code main. Exactly similar to C. Okay, now you can write those variables. Use those variables to change or the blink to start. To blink the LEDs like, kya tha variable? DDR, port and pin. पिन तो हम यूज नहीं कर सकते, बट यू कैन यूज DDR एंड पोर्ट टू राइट योर कोड. आप उसको जैसे भी मैनिपुलेट करेंगे इट विल वर्क. देयर इज अ फंक्शन कॉल्ड डिले विच इज वेरी इंपॉर्टेंट इन माइक्रोकंट्रोलर प्रोग्रामिंग. लाइक आपने एलईडी के केस में भी देखा था, टू ब्लिंक एलईडी यू नीड डिले, टू रोटेट स्टेपर मोटर यू नीड डिले. सो देयर इज अ लाइब्रेरी कॉल्ड AVR utils delay.h. Okay,
दिस लाइब्रेरी हैव टू फंक्शंस डिले अंडरस्कोर एमएस डिले अंडरस्कोर यूएस एमएस मींस मिलीसेकंड यूएस मींस माइक्रोसेकंड सो इन दो टू फंक्शंस यू कैन क्रिएट डिलेज ठीक है दैट्स ऑल नो नीड टू राइट द स्पेलिंग्स वी विल टुमारो वी विल प्रोवाइड यू इक्लिप्स व्हेन यू विल रन इक्लिप्स यू विल फाइंड अ रेडीमेड प्रोजेक्ट देयर इफ यू विल ओपन दैट प्रोजेक्ट आपको बेसिक कोडिंग्स वहां मिल जाएंगी क्लियर other than that the booklet which we will provide you will also have the basic codings okay uske alawa aap jo bhi changes karna chahe you can do that next when you will create a project first time you need to define so many things like which programmer you are going to which microcontroller you are going to use what will be the frequency of that microcontroller what is the frequency of that microcontroller which interface we are going to use to connect my microcontroller to computer like USB TINY these settings are required for first time or these settings are required for each project okay but once if you have a project with all these settings jitni bhi settings hain wo booklet mein likhi hongi bahut lengthy process hai but up sirf first time ke liye hai once you have a perfectly working project अगले प्रोजेक्ट के लिए आपको कुछ भी सेटिंग्स करने की जरूरत नहीं है व्हाट यू विल डू जस्ट क्लिक ऑन दिस प्रोजेक्ट प्रेस कंट्रोल सी कॉपी एंड कंट्रोल वी इट विल आस्क फॉर अ न्यू प्रोजेक्ट नेम नया प्रोजेक्ट का नाम दीजिए यू विल हैव अ न्यू प्रोजेक्ट इन योर वर्क स्पेस विथ ऑल दोज सेटिंग्स तो आपको जितने ही प्रोजेक्ट बनाने हैं आप कॉपी पेस्ट करते जाइए तो आपको सेटिंग्स वगैरह की टेंशन चली जाएगी क्लियर नेक्स्ट आफ्टर राइटिंग कंप्लीट कोड देयर इज अ बटन हियर प्रोजेक्ट बिल्ड प्रोजेक्ट व्हेन यू विल क्लिक ऑन दिस प्रोजेक्ट दिस बटन इट विल कंपाइल योर कोड आफ्टर कंपाइलिंग ये आपको नीचे बताएगा कि कोई एरर है या नहीं इफ यू विल सी एनी रेड मार्क लाइक अगर आपको दिखाई दे रहा हो उसी यू कैन सी कि यहां एक रेड मार्क दिखाई दे रहा है It means there is a error in that project. अगर कोई रेड मार्क नहीं दिखाई दिया there may be some yellow mark उसको neglect कर सकते हैं So neglecting all or ignoring all yellow marks, आप compile करने के बाद अगर आपका code error free है it will not show you any red mark. Clear? Compilation हो गया Next. To transfer the code, there is a button named AVR और उसके नीचे एरो का डायरेक्शन बना हुआ है डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक एरो बना हुआ है इट मीन्स टू डाउनलोड द कोड इफ यू विल क्लिक ऑन दिस बटन इट विल ट्रांसफर वन प्रोजेक्ट एनी वन प्रोजेक्ट फ्रॉम योर वर्क स्पेस टू माइक्रो कंट्रोलर कौन सा प्रोजेक्ट ट्रांसफर होगा जिस प्रोजेक्ट को आप सेलेक्ट कर रखेंगे लाइक राइट नाउ आई हैव सेलेक्टेड एनी प्रोजेक्ट कोई प्रोजेक्ट मैंने सेलेक्ट किया है बट इफ आई विल क्लिक ऑन दैट ट्रांसफर बटन इट विल से कि आपने कोई प्रोजेक्ट नहीं सेलेक्ट किया मैं नहीं ट्रांसफर कर सकता ओके सो आफ्टर सेलेक्टिंग एनी वन प्रोजेक्ट यू कैन क्लिक ऑन दिस बटन इट विल ट्रांसफर दैट प्रोजेक्ट फ्रॉम कंप्यूटर टू माइक्रो कंट्रोलर आपको कहीं एबीआर जीसीसी दिखाई दिया एबीआर ड्यूट दिखाई दिया ऑल दोज थिंग्स आर ऑन बैकग्राउंड इक्लिप्स provide me a facility to use those two things with a click of button that's why we use eclipse okay eclipse mein ye do teen achhi cheeze hain isliye hum eclipse use karte hain clear that's all eclipse mein koi problem actually I have a laptop jisme mac pada hua hai so I can't transfer code from my laptop to this डिवाइस सो डेमोस्ट्रेशन आज नहीं हो सकता मैं कल दिखाऊंगा ओके नेक्स्ट अगेन फ्यू मोर थ्योरी टिल नाउ वी हैव लर्न्ड हाउ टू कंट्रोल डिवाइसेस किन डिवाइसेस को कंट्रोल कर सकते हैं किसी भी डिवाइस को कंट्रोल कर सकते हैं क्लियर
आपको कुछ भी दे दिया जाए, कहा गया है कि इसको स्विच ऑन स्विच ऑफ करना है विद सम कंडीशन, यू कैन डू दैट. बट देयर इज वन मोर टाइप ऑफ कंट्रोल, लाइक ऑन दिस प्रोजेक्टर यू कैन सी समथिंग. लेट मी डू समथिंग. मैंने कुछ किया, कुछ हुआ, मैंने कुछ कंट्रोल किया, बट इट्स नॉट स्विच ऑन और स्विच ऑफ, इट्स अ डिफरेंट टाइप ऑफ कंट्रोल. देयर इज अ डिफरेंट टाइप ऑफ कंट्रोल अदर देन स्विचिंग डिवाइसेस ऑन और ऑफ. लेट्स सी हाउ टू डू दीज थिंग्स. ओके, जस्ट फॉर लर्निंग पर्पस वी विल सेलेक्ट अ डिवाइस. आई हैव अ स्मॉल डिवाइस कॉल्ड एलसीडी डिस्प्ले, कैरेक्टर डिस्प्ले, एलसीडी कैरेक्टर डिस्प्ले. ओके, कुछ डिवाइसेस पे लगा देखा होगा आपने, पहले पेट्रोल पंप पे लगा होता था, कुछ बड़े पैनल्स पे लगे होते थे, और इसमें यू कैन सी कि कोई भी कैरेक्टर प्रिंट हो जाता है. लेट्स सी हाउ टू कंट्रोल दिस डिवाइस, नॉट स्विचिंग इट ऑन और ऑफ, मींस प्रिंटिंग और इरेजिंग समथिंग, यूजिंग माई माइक्रो कंट्रोलर. ओके, टू कंट्रोल दीज टाइप ऑफ थिंग्स व्हाट यू नीड इज कॉल्ड लाइब्रेरी. किसी भी हार्डवेयर को टू कंट्रोल एनी हार्डवेयर और टू इंटरफेस एनी हार्डवेयर विथ योर माइक्रो कंट्रोलर यू नीड समथिंग कॉल्ड लाइब्रेरी. लाइब्रेरी का नाम सबने सुना होगा, सी में. ओके, सो टू कंट्रोल दिस डिवाइस ऑल्सो वी नीड अ लाइब्रेरी. बट बिफोर यूजिंग दैट लाइब्रेरी वी विल सी किस डिवाइस के फीचर्स क्या क्या हैं. दिस इज द डिवाइस इन विच यू कैन प्रिंट 16 कैरेक्टर इन अ लाइन एंड देयर आर टू लाइन्स. टू कंट्रोल ऑल दीज कैरेक्टर्स ऑन दीज ब्लॉक्स वी हैव 16 पिन्स. आउट ऑफ दीज 16 पिन्स पिन नंबर 1 इज ग्राउंड, पिन नंबर 2 इज VCC, पिन नंबर 3 इज कॉल्ड कॉन्ट्रास्ट पिन, एक्सप्लेन मैं आगे करूंगा, 4 इज कॉल्ड RS, 5 इज कॉल्ड RW, 6 इज कॉल्ड EN, 7, 8, 9, 10 दीज आर 4 डेटा पिन्स, 11, 12, 13, 14 दीज आर ऑल्सो 4 डेटा पिन्स, पिन नंबर 15 इज बैकलाइट VCC, पिन नंबर 16 इज बैकलाइट ग्राउंड. क्लियर? लेट्स सी वंस अगेन. VCC ग्राउंड, नो प्रॉब्लम. दिस इज कॉन्ट्रास्ट पिन. कॉन्ट्रास्ट पिन मीन्स इफ यू विल गिव अ 0 वोल्ट सप्लाई ऑन दिस पिन द कॉन्ट्रास्ट विल बी, कॉन्ट्रास्ट वर्ड सबको क्लियर है, कॉन्ट्रास्ट विल बी मैक्सिमम. इफ यू विल गिव 1 वोल्ट टू दिस पिन द कॉन्ट्रास्ट विल बी 0. इन बिटवीन आप वोल्टेज चेंज करेंगे, कॉन्ट्रास्ट चेंज होगा. क्लियर? इन जनरल लोग इसको 0 वोल्ट से कनेक्ट करके छोड़ देते हैं, कॉन्ट्रास्ट हमेशा मैक्सिमम रहता है. RS, दिस इज कॉल्ड RS पिन. RS पिन मीन्स इट्स पोटेंशियल और इट्स वैल्यू इज 0. इफ इट्स वैल्यू इज 0 द माइक्रो कंट्रोलर द डिस्प्ले विल एक्सेप्ट एनी नंबर एज ए कमांड. इफ इट्स वैल्यू इज वन द डिस्प्ले विल एक्सेप्ट अ नंबर एज डेटा. द प्रॉब्लम इज कि हम सिर्फ नंबर ट्रांसफर कर सकते हैं फ्रॉम माइक्रो कंट्रोलर टू डिस्प्ले और डिस्प्ले टू माइक्रो कंट्रोलर. लेट से आई विल से प्रिंट ए, आई वॉन्ट टू प्रिंट ए ऑन दिस डिस्प्ले. वट आई विल डू, आई विल सेंड अ नंबर कॉरस्पॉन्डिंग टू ए. डू यू नो द नंबर बिहाइंड ए, कैपिटल ए? 65. सो वेन एवर आई विल सेंड 65, you will see a A on that display. But if you want to send some commands, if you will use a number, wo number ke corresponding jo character hai wo print kar dega. So you must have a feature to differentiate between a number as data and a number as command. So this pin is used to differentiate between command and data. Next pin, RW. This pin is used to differentiate between read and write. It may be possible you want to write a data from my to the device, and it may be possible you want to read a data from device. So when its value is 0, it means write, value is 1, it means read.
ये नहीं जो क्लॉक पिन, यू नो कि सारे डिजिटल डिवाइसेस को चलाने के लिए क्लॉक की जरूरत पड़ती है, तो क्लॉक पिन D0, D1, D2, D3, दीज आर यूजलेस पिन्स। ये पुराने सिस्टम में यूज किए जाते थे, बट लेटेस्ट डिस्प्ले में ये सब हटा दिए गए हैं। फिजिकली दे आर स्टिल देयर, बट इलेक्ट्रॉनिक्स उनसे कोई कनेक्शन नहीं रखता है। ओके, सो दीज आर यूजलेस पिन्स। D4, D5, D6, D7, दीज फोर आर डेटा पिन्स टू ट्रांसफर डेटा फ्रॉम माइक्रोकंट्रोलर टू डिस्प्ले और एनी डिवाइस टू डिस्प्ले। ओके, दीज टू आर बैकलाइट्स। बैकलाइट सबको पता होगा, कैमरे में होता, किसी भी डिस्प्ले के पीछे एक लाइट होती है जो जलती है तो आपको दिखाई देता है। ओके, सो इस पे आप सप्लाई देंगे तो यू विल सी अ बैकलाइट। एक्चुअली दे ट्रांसफर द 8-bit इन टू पार्ट, फर्स्ट 4-bit देन सेकेंड 4-bit, हाफ बाइट हाफ बाइट हाफ बाइट हाफ बाइट। सो दिस ट्रांसफर द 8-bit डेटा इन टू पार्ट। ओके, 5x16 और समथिंग लाइक दैट, और 8x5, इट्स 8x5। ओके, इज इट विजुअल टेक्स्ट? ये सब भी प्रॉब्लम है। Now is it visible? Okay. So this is the library file. You know library file consists two files, .h and .c file. Okay. .c file में पूरी coding होती है, no need to read that file. If you will open that .h file, you will find two things. For any hardware interfacing, if you have a library inside .h file, you will find two important things. First, the complete electronics, detail of complete electronics means how you need to connect the devices. Second, list of functions. Clear? So first, let's see the detail of electronics. This. These texts are details of your electronics. First, LCDRS0, it means the RS pin of LCD needs to be connected to 0th bit of microcontroller. Similarly, RW1E2, D0, D1, D2, D3, useless, क्योंकि अब है ही नहीं, ये library बनाई गई है ताकि दोनों में काम कर सके, इसलिए उनके भी definitions है, पर no need of to use those four lines. D4, D5, D5, D6, 6, D7, 7. So these are electronics. आपको किस वायर को किस वायर से कनेक्ट करना है? If you want कि मैं different electronics यूज करूं, what you need to do is change these numbers. The ultimate aim is these numbers and your electronics must match. Okay? Next,
the port selection. Here you have port selection. This is only for AVR family of microcontroller. All AVR. That means this header file is for an LCD display of one type and the AVR family. Ha, ha, ha. This header file is for this display, exactly this display, only this type of display to interface with AVR microcontrollers, all AVR microcontrollers. Clear? हाँ, port definitions is here. Port C, DDRC, DDRC. Okay, so if you want to interface this device to port A, you need to write AAAA. If you want to connect it to B, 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 B. If you have a microcontroller जिसमें A, B, C, D, E, F, G, H है, if you want to connect it to H, you need to write H, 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 H. Clear? So your electronics and this header file must match. Clear? So this is the electronics part. आप जब भी header file use करेंगे, you must your the this this text and your electronics must match. हाँ. Which family? I think it's there. This code is Atmel AVR series. Target microcontrollers. Atmel AVR series. Okay. Now here we have the list of all the functions. Let's see these functions one by one. LCD send char to print any character. To print any character on your display, you can use this function. Just write A or A print ho jayega. LCD send command, to send any command. Par iski zarurat aapko nahi padegi kyunki we are not, means, if you know ki kis number se kya command jata hai, then only you can use this function. Okay, I also don't know ki kaun se number se kya command jata hai. So I have never used this function. Care. Parameters is that ASCII, no, if you are sending character under quote, huh. Or you can directly write 65, that is CHAR, this library I have used UNT8_T for CHAR. I don't know, actually in field of microcontroller, this is a common thing. They generally use this word instead of character. Okay. So here you need to provide the character which you want to print as argument. Okay. LCD init. This is a command to initialize LCD. To initialize LCD, आपको कुछ commands send करने पड़ते हैं. इस function में वो सारे commands लिखे हुए होंगे. LCD clear to clear this LCD. LCD home. If you will print, if you will send A print होगा, उसके बाद B print होगा, उसके बाद C, आप जो भी send करते जाएंगे, it will get printed on the display. If you want to start printing once again from 00 coordinate, you need to run this command LCD home. Clear? It will just move your cursor from anywhere to 00. LCD string. If I want to print Rajiv Shankar Sinha, no need to send R, A, J, I, V, and just write Rajiv Shankar Sinha, the character array and number of characters in that array. I will create an array, character array, jisme Rajiv Shankar Sinha hoga. I will send that array and you need to also specify this length of that array. Clear? LCD go to XY to move your cursor anywhere on that display. Copy string to LCD, isko hum log ignore karte hain right now. LCD define कर इसको भी ignore करते हैं. LCD shift right to move अच्छा इसके लिए कुछ बताना पड़ेगा. The actual size of this display is 40 means 40 cross 2. But अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया 16 cross 2 ही इसमें दिखते हैं. You can print of 40 characters in a line, but at a time only 16 character will be visible. So if you want to see other character, you need to shift the window. Okay, so to shift that window, we have command LCD shift right, shift left. If you will use the LCD shift right, the character will go to left
इफ यू विल यूज एलसीडी शिफ्ट लेफ्ट द कैरेक्टर विल गो टू राइट. आप विंडो शिफ्ट कर रहे हैं कैरेक्टर उल्टे डायरेक्शन में शिफ्ट होंगे. एलसीडी कर्सर ऑन, एलसीडी कर्सर ब्लिंक, एलसीडी कर्सर ऑफ, सिंपल है. एलसीडी ब्लैंक टू क्लियर द एलसीडी, बट इफ यू विल यूज दिस एलसीडी ब्लैंक एंड अगेन इफ यू विल यूज एलसीडी विजुअल द करेक्ट यू कैन सी द कैरेक्टर्स वंस अगेन, बट इफ यू विल कॉल दिस एलसीडी क्लियर वो पूरा इरेज कर देगा. एलसीडी कर्सर लेफ्ट, एलसीडी कर्सर राइट. सो दीज आर द लिस्ट ऑफ फंक्शंस विच यू कैन यूज टू प्रिंट समथिंग ऑन दिस डिस्प्ले. आपको इसके अंदर के फीचर्स, इसके डिस्क्रिप्शन कुछ भी जानने की जरूरत नहीं है. देयर आर ओनली टू इंपॉर्टेंट थिंग, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड दीज फंक्शंस. यूजिंग दीज फंक्शंस यू कैन डू ऑल दोज थिंग्स. हाँ, दिस इज 0 0, दिस इज 1 0, 0 1, 0 2, 0 3 एंड सो ऑन. क्लियर? तो सेकेंड कोऑर्डिनेट मूव्स लाइक दिस, फर्स्ट मूव लाइक दिस. दिस इज 0 0 एंड आई एम लिटिल कंफ्यूज, सो लीव इट. That's all. So you can print something on this display. Similarly, if you want to interface any device, like if you want to interface a keyboard, computer mein jo keyboard hota hai, to your microcontroller as an input device, keyboard mein 4 wire hote hain, PS2 keyboard, not USB keyboard, VCC, ground, data, clock. Again, you need the library like this. You will have only two line of electronics. Ki data pins ko kisse connect karna hai, clock pins ko kisse connect karna hai. Connect it, use the library, you will have list of functions. If you want to interface MMC or SD card, isme 4 wire hote hain, clock, data, read write, RS. Wahi RS, RW, data and clock. 4 line ka library mein 4 line hogi electronics se related. Either change your electronics or change the file, dono match karne chahiye, and you will have commands. Commands to write a number, commands to read the number. Clear? Aapko koi bhi simple device interface karna ho, download a library from internet. Ye sab internet pe easily available hota hai, sab maine nahi banaya hai. Okay, maine kuch bhi nahi banaya hai, sab kuch maine kahin na kahin se copy kiya hai. Okay, so download these things from internet, use those library, and you can interface any digital device. The list of library is very long. आप hard disk, computer के RAM, everything you can interface. Okay, hard disk में पूरा FAT32 सुना होगा, the file system on hard disk. पूरा FAT32 systems के साथ आप file read कर सकते हैं, write कर सकते हैं. Okay, it will take time. मतलब ऐसा नहीं है कि आप अभी बैठे और 2 घंटे में आपका सब कुछ successfully चलने लगा. It may take 1 month, 2 month, 3 month time to interface a hard disk to microcontroller. Okay, but you can do these things just by using a library. Clear? Good. Any question? Okay, let's move to next thing. Simple devices interfacing ho gayi, digital devices interfacing ho gayi. Next, move to input devices or sensors. इन जनरल दो तरह के सेंसर्स होते हैं, फर्स्ट डिजिटल, सेकेंड एनालॉग. टू यूज एनी डिजिटल सेंसर यू नीड अ लाइब्रेरी. सेंसर्स में जितने पिन होंगे, लाइब्रेरी में उतनी इलेक्ट्रॉनिक्स लिखी होगी. कनेक्ट योर इलेक्ट्रॉनिक्स लाइक दैट, यूज फंक्शंस एंड इट विल वर्क. डिजिटल सेंसर यूज करना कोई प्रॉब्लम वाली चीज नहीं है. Okay, like if you want to use a RTC chip, or if you want to use a temperature sensor like DS1620, these are digital chips. So search on Google ABR chip number library, you will find a library. Download those library, paste in those project
एंड यू कैन यूज इट. क्लियर? बट इफ यू हैव अ एनालॉग सेंसर, एनालॉग सेंसर मीन्स लेट्स से हैव अ टेम्परेचर सेंसर विथ थ्री वायर्स, वीसीसी, ग्राउंड एंड आउटपुट. आउटपुट क्या है? जीरो वोल्ट, जीरो डिग्री टेम्परेचर पे जीरो वोल्ट देता है, 100 डिग्री टेम्परेचर पे 5 वोल्ट देता है. एंड एज टेम्परेचर वेरीज द वोल्टेज आउटपुट वेरीज. टू इंटरफेस दीज टाइप ऑफ सेंसर्स, एनालॉग सेंसर्स, यू नीड अ एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर. डिजिटल था आपका माइक्रोकंट्रोलर भी डिजिटल है, सेंसर भी डिजिटल है, डिवाइस भी डिजिटल है, नो प्रॉब्लम. बट वंस इफ यू हैव अ एनालॉग थिंग यू नीड टू कन्वर्ट अ एनालॉग सिग्नल इनटू डिजिटल सिग्नल. क्लियर? बिफोर स्टार्टिंग आई वुड लाइक टू डिफाइन द एनालॉग. व्हाट इज एनालॉग? व्हाई वी आर नॉट यूजिंग अ एनालॉग माइक्रोकंट्रोलर? व्हाई वी आर हैविंग अ डिजिटल टेक्नोलॉजी? Why not analog? What is analog? Can anyone define? A quantity, an information, any quantity or any information which is impossible to write on a register. Register means anything. Like this is a register. I can't write a analog information on this board. Let's try to write it. Let's assume I am writing the potential of this pen. Okay. Let's start writing. 1.36975323672. Let's assume हमारा board बहुत बड़ा है, मैं लिखता जा रहा हूं, एक घंटे तक मैंने लिखा. Will it be exact value? It's impossible कि मैं लिख डालू. That type of information is called analog. Just because we can't write an analog information on any register, we have converted it into digital. Now I have 1.36. Its potential can be 1.37. Is there any value between these two numbers? There are value in analog system, but there are no value in digital system. So what I have done is, मैंने analog information को digital information में convert कर डाला. Clear? This conversion is called analog to digital converter. Right now, I am the analog to digital converter, but for microcontroller, we need a machine. We need a machine which can convert this analog signal into a digital number. चूंकि हम कंट्रोलर की बात कर रहे हैं, डिजिटल रजिस्टर्स की बात कर रहे हैं, वैल्यूज नंबर्स में कन्वर्ट हो जाते हैं. ओके, एनालॉग इंफॉर्मेशन को वो डिजिटल नंबर्स में कन्वर्ट करेगा. ओके, इंफॉर्मेशन वहां सिर्फ नंबर्स होते हैं. ओके, सो इनसाइड आवर माइक्रो कंट्रोलर, इनसाइड आवर एवीआर माइक्रो कंट्रोलर we have a device called ADC, analog to digital converter, which converts a analog voltage into digital number. Clear? मेरे पास PPT भी है. क्या हो गया? अच्छा, सिस्टमैटिक नहीं है, चलिए छोड़िए. इनसाइड आवर माइक्रोकंट्रोलर वी हैव अ डिवाइस विच कन्वर्ट्स एनालॉग वोल्टेज इनटू अ डिजिटल नंबर. ओके, द फीचर ऑफ दैट एडीसी मशीन इज इट विल कन्वर्ट जीरो वोल्ट into a number equal to zero. Clear? It will convert x volt, I don't know the x, x we can define, into 1023. Clear?
फॉर सम टाइम लेट्स रिप्लेस दिस एक्स विथ 5 वोल्ट. ठीक है, मैंने थोड़ी देर के लिए रिप्लेस कर डाला. इट विल कन्वर्ट 0 वोल्ट इंटू 0 एंड इट विल कन्वर्ट 5 वोल्ट इंटू 1023. अगर ये कन्वर्ट करके हमें 512 देता है, सो व्हाट विल बी द वोल्टेज? 2.5. सो डिपेंडिंग अपॉन दिस नंबर कैन यू कैलकुलेट द वोल्टेज? ओके, हमारा काम हो जाएगा. इन केस ऑफ टेम्परेचर सेंसर, आई नो द रिलेशन बिटवीन टेम्परेचर एंड वोल्टेज, आई नो द रिलेशन बिटवीन वोल्टेज एंड नंबर, सो कैन आई कैलकुलेट द टेम्परेचर विथ दिस नंबर? मैथमेटिक्स है, सिंपल. गुड. नाउ दिस एक्स, एक्स याद है? एक्स ये याद है? ए बी सी सी, पिन नंबर 31st or 32nd ऑन योर माइक्रो कंट्रोलर. एक ए पिन दिखा था जब मैंने रीसेट बताया था, उसके बाद ए बी सी सी पिन आया था. दैट पिन डिफाइंस एक्स. इफ यू विल कनेक्ट दैट पिन टू 5 वोल्ट, ए वी रेफ था ना, हाँ अच्छा, ए वी रेफ था. एक्चुअली मुझे नाम नंबर्स ये सब कभी याद नहीं रहते हैं. ओके, आई एम फेमस इन आईटी फॉर दिस थिंग्स. मैं अपने उस फ्रेंड का नाम भूल जाता हूँ जिसके साथ मैं 4 साल से बिजनेस कर रहा हूँ. क्या करूँ, कुछ अच्छी चीजें होती है इंसान के पास तो कुछ बुरी चीजें भी होती हैं. ओके, एक्स इज डिफाइंड बाय दैट ए वी रेफरेंस पिन. आप जो भी वोल्टेज उस ए वी रेफरेंस पिन पे देंगे, दैट विल डिफाइन द एक्स. क्लियर? नाउ इनसाइड माय माइक्रोकंट्रोलर, इनसाइड माय माइक्रोकंट्रोलर वी हैव ओनली वन एडीसी मशीन. इनसाइड माय माइक्रोकंट्रोलर वी हैव ओनली वन एडीसी मशीन. सो एट ए टाइम वी कैन कनेक्ट ओनली वन सेंसर. ओके, बट वी मे वांट टू कनेक्ट 2, 3, 4, 5. ओके, फॉर द पर्पस वी विल यूज मक्स. एवरीवन नो व्हाट इज मक्स? मल्टीप्लेक्सर. मल्टीप्लेक्सर इज अ डिवाइस विच इज यूज टू कनेक्ट मल्टीपल कनेक्शन टू अ सिंगल कनेक्शन विथ दिस नंबर्स. इफ यू विल चेंज 0, द 0 विल गेट कनेक्टेड. इफ यू राइट 1, इट विल द फर्स्ट पिन विल गेट कनेक्टेड एंड सो ऑन. दिस इज द फाइनल स्ट्रक्चर ऑफ एडीसी मशीन इन साइड आवर माइक्रोकंट्रोलर. क्लियर? हाँ, सब कुछ अंदर है. अभी पूरी नहीं हुई स्टोरी, मैं अभी और बताऊंगा. देयर इज अ एडीसी मशीन, देयर इज अ 10-bit रजिस्टर जहां रिजल्ट जमा होता है, देयर इज अ मक्स जिसके कि 8 inputs हैं. ऑल दीज इनपुट्स वायर्स आर कनेक्टेड टू बिट्स ऑफ पिन ए रजिस्टर. पिन ए रजिस्टर याद है? PIN A मीन्स पोर्ट ए के जो वायर्स होंगे उनसे डायरेक्टली मक्स के इनपुट्स कनेक्टेड है. मक्स का आउटपुट एडीसी मशीन से कनेक्टेड है, एडीसी का आउटपुट इस रजिस्टर से कनेक्टेड है जहां हमारा रिजल्ट स्टोर होता है. क्लियर? नाउ इफ आई वांट टू यूज 3 or 4 sensors, व्हाट आई विल डू? आई विल कनेक्ट 1 sensor ऑन ईच वायर. मैक्सिमम वी कैन कनेक्ट 8 sensors. लेट से हमने A0, A1 और A2 पे एक एक सेंसर कनेक्ट कर डाला. नाउ व्हाट आई नीड टू डू इज आई नीड टू चेंज द वैल्यू ऑन द मक्स. पहले 0 करेंगे, इस मशीन को चलाएंगे, जो नंबर आएगा उसको स्टोर करेंगे, फिर 1 मक्स पे 1 लिखेंगे, फिर से मशीन चलाएंगे, फिर से नंबर आएगा, फिर से रिजल्ट एंड सो ऑन. वी कैन रीड ऑल दो सेंसर्स 1 by 1. क्लियर? गुड. टू डू ऑल दीज थिंग्स वी हैव 2 functions. फर्स्ट एडीसी इनिट, सेकेंड रीड एडीसी आर्गुमेंट 1 variable. ओके, देर आर टू फंक्शंस. एक एडीसी इनिट जस्ट टू इनिशियलाइज दीज सिस्टम्स. बाय डिफॉल्ट ये सब स्विच ऑफ रहते हैं,
just to save the energy. When you will call this ADC init, ये पूरा system activate हो जाएगा. It will start consuming electricity, but it will not do anything. Once we will call this function read underscore ADC. Okay, booklet में सब कुछ होगा लिखा हुआ, so no need to note down. Once we will call this read underscore ADC with an argument. Argument में क्या डालेंगे? Pin number. किस pin के voltage को analog digital में convert करना है? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. You have only this much options. So आप अगर 0 दे देंगे तो 0th bit के voltage को analog में convert करके यहाँ store करेगा, store नहीं करेगा, वो तो read करके return कर डालेगा. If you are calling a function, it will return a value. So एक value return करेगा जो कि उस pin के analog value का digital form होगा. Clear? Now if you want to print a temperature on your display, आप उसको पहले टेम्परेचर में कन्वर्ट कीजिए using some mathematics and then print it. Clear? Good. Now printing. Can anyone tell what function we will use to print the temperature? Let's हमने लिखा T equals to all the calculations. Now I have temperature. How I will print the value on display? LCD string bracket में क्या डालेंगे? T. It will print ASCII character corresponding to that number. Let's say T की value 65 है. What it will print? What I want to print is 6 and 5. So we need a function which will convert this number into string. Do you know the function? SPRINTF. In general, ये function नहीं use होता है C में, इसलिए मैं बता रहा हूँ. This is a function from STDIO library. To use this function, you must include that STDIO. वो भी आपको include करना पड़ेगा. This function converts a number into string. Let's see how. क्या? I to A. हाँ, it can convert integer into ASCII, it can convert integer into this. अच्छा, but that will convert 65 into what? अच्छा, string में convert कर, okay. So that also you can use, okay. चूंकि हम लोग ये use करते हैं, इसलिए मुझे बताना होगा. SPRINTF, SPRINTF. In bracket, give any variable, string variable. This is a character array variable, string variable. Comma, T, nahi. One, string, comma, T. In this place, you can type V equals percent D. What it will do? It will store V equals and this decimal format of T in A. Now print A on LCD. आपको V equals 65 दिखाई देगा. Okay. If you will use percent B, वो binary में 65 लिख देगा. और जो भी आप use करेंगे corresponding change करेगा. तो we can use this SPRINTF to convert numbers into string and then we can print it. Okay. Good. Now a few small things. Theory part is over. Thode applications. Haan. Then select the V reference as a, जो भी उसकी upper limit है, like जो भी जिस sensor की value सबसे ज़्यादा requirement है, उसके corresponding आप set कीजिए, बाकी को calculations आगे पीछे करना होगा, okay?
कैलकुलेशंस करने पड़ेंगे, लाइक कोई सेंसर 0 to 1 volt ही देता है, तो आपको उसके अकॉर्डिंग चीजें करनी पड़ेंगी. ओके हैव यू हर्ड अबाउट आईआर एलईडी? एलईडी विच इमिट्स आईआर रेज इज कॉल्ड आईआर एलईडी. हैव यू हर्ड अबाउट आईआर ट्रांजिस्टर? क्या होता है? हाँ, द इनपुट सिग्नल इज नॉट अ वोल्टेज, इट विल बी अ आईआर लाइट. ओके, सो यू कैन सी हियर वी हैव ओनली टू पिंस, एमिटर कलेक्टर, नो बेस. बेस इज दिस हेड वेयर वी विल प्रोवाइड अ इंफ्रारेड रेज. ओके, आई हैव कनेक्टेड दोज ट्रांजिस्टर एंड एलईडी एग्जैक्टली सिमिलर टू दिस इलेक्ट्रॉनिक्स. ओके, मैंने उन सबको कनेक्ट कर डाला है. दिस इज 5 volt, दिस इज ग्राउंड, दिस इज आउटपुट एंड रेजिस्टेंस फॉर ट्रांजिस्टर एंड एलईडी. ओके, इन सबको कनेक्ट करके मैंने कुछ ऐसा बना डाला है. वी हैव वन ट्रांजिस्टर, वन एलईडी. एलईडी और ट्रांजिस्टर जो बन के आते हैं उनकी फिजिकल कंस्ट्रक्शन एग्जैक्टली सेम होती है. यू कांट सी ऑन दिस एंड कैन से ट्रांजिस्टर है एलईडी है. देयर इज ओनली वन ऑप्शन टू चेक इट, कि दोनों को पावर सप्लाई दीजिए और कैमरे में देखिए कि किससे एलईडी इंफ्रारेड लाइट निकल रही है. दैट विल बी एलईडी, अनदर वन विल बी ट्रांजिस्टर. ओके, तो फिजिकली दोनों एग्जैक्टली सेम होते हैं. तो मैंने इस इलेक्ट्रॉनिक्स को फॉलो करते हुए कुछ बनाया है. ओके, नाउ इफ यू विल गिव अ 5 volt सप्लाई हियर, 0 volt सप्लाई हियर, हियर ऑन आउटपुट यू विल हैव 5 volt. जो सर्किट था ट्रांजिस्टर का इन्वर्टेड एम्पलीफायर था, सो no IR rage, so it will give a maximum voltage 5 volt. Place some seat in front of this. What will happen? Infrared जो निकल रहे हैं वो return transistor पे आएंगे. The voltage on output pin will go down. Clear? Now, if you move this seat like this, the voltage will change. So you can sense the distance of that seat. If the color will change, like on this surface, let's white strip, black strip, white split, black strip पड़ी हुए. मैं उसके पास इसको ऐसे मूव करूंगा तो आउटपुट वोल्टेज विल चेंज. जब ब्लैक आएगा तो वोल्टेज विल बी हाई, द व्हाइट आएगा तो वोल्टेज विल बी लो. सो डिपेंडिंग अपॉन द रिफ्लेक्टिविटी ऑफ सर्फेस द आउटपुट विल चेंज. यूजिंग दिस सिंपल डिवाइस यू कैन सेंस रिफ्लेक्टिविटी ऑफ सर्फेस इन फ्रंट ऑफ दैट सेंसर. ओके, नाउ कनेक्ट नहीं. Now you can connect this output to ADC and you can read the, you can measure the reflectivity of surface. Okay? Now, using all these information जो कि हमने अभी तक सीखा, we can build a small device called line follower robot. Let's see how. लाइन फॉलोअर रोबोट इज ए स्मॉल डिवाइस जिसमें कि अच्छा मेरे पास है, दिस इज अ स्मॉल डिवाइस कॉल्ड लाइन फॉलोअर रोबोट. इट्स अ वेरी फेमस डिवाइस इन इंजीनियरिंग कॉलेजेस. ओके, इसको बनाने के लिए लोग बहुत मेहनत करते हैं. इन दिस डिवाइस व्हाट वी हैव इज अ स्मॉल मोटर, मोटर गियर्ड मोटर. गियर्ड मोटर मीन्स अ मोटर विथ अ गियर बॉक्स इंस्टॉल, जिससे कि उसकी स्पीड कम कर दी जाती है, टॉर्क हाई हो जाता है. We have installed one wheel here, one wheel here. You can see दो wheel लगे हुए हैं, पीछे motor है. Okay. We have one caster wheel. Caster wheel is a wheel which can rotate in any direction. We have installed two IR sensors, one here, one here. And we have connected all those things. Motors को connect करना जानते हैं. We have L293, L293 दोनों की मदद से हमने इसको microcontroller से connect कर दिया. दोनों sensors हैं जिनको directly हमने ADC पे connect कर डाला है. Okay, so two motors I have connected, two sensors I have connected, that's all. This is complete electronics. इसको प्रोग्राम करने के लिए वही मैं ये वायर यूज करूंगा. मैं एक कोड लिखूंगा, इसको इस तरह से कनेक्ट किया, इसको उधर डाला, कोड ट्रांसफर किया, एंड इट विल वर्क लाइक अ लाइन फॉलोअर. लेट्स सी हाउ दिस लाइन फॉलोअर विल वर्क. द कोड रिटेन इनसाइड दिस माइक्रो कंट्रोलर इज, द कोड रिटेन इनसाइड विद दिस माइक्रो कंट्रोलर इज, कि जब भी इस सेंसर के सामने व्हाइट सरफेस होगा दिस मोटर विल रोटेट, ब्लैक सरफेस होगा ये मोटर रुक जाएगा.
क्लियर? सेम फॉर दिस, व्हाइट सरफेस द मोटर विल रोटेट, ब्लैक सरफेस मोटर विल स्टॉप. नाउ दिस इज अ ब्लैक लाइन ऑन व्हाइट सरफेस. आई हैव प्लेस्ड माय LFR ऑन दिस ब्लैक लाइन. बाय डिफॉल्ट दोनों सेंसर व्हाइट पे हैं, बोथ द मोटर विल रोटेट, इट विल मूव फॉरवर्ड फॉरवर्ड फॉरवर्ड. नाउ वन सेंसर इज ऑन ब्लैक सरफेस, सो दैट साइड मोटर विल नॉट रोटेट, सो इट विल टेक अ टर्न. दैट्स ऑल. सो लाइन जिधर भी जाएगी योर रोबोट विल गो, रोबोट विल फॉलो द लाइन. दिस इज कॉल्ड LFR, लाइन फॉलोअर रोबोट. ओके, इन रोबोटिक्स ये बहुत सिंपल सी डिवाइस थी, बट इन रोबोटिक्स दिस कॉन्सेप्ट इज यूज फॉर मूविंग बिग रोबोट्स फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस. लाइक फैक्ट्रीज में वो सरफेस पे पूरी लाइनिंग बना देते हैं, रोबोट को यहां से कोई ऑब्जेक्ट उठा कर कहीं और प्लेस करना है तो यहां से वो लाइन को फॉलो करता हुआ जाता है. ठीक है, क्लियर? कोडिंग, द कोडिंग विच आई हैव रिटन इन साइड दिस चिप इज दिस इंट मेन वाइड, नो प्रॉब्लम. DDRU 255, DDRC 255, DDR, मैंने सबको 255 कर दिया, नो नीड टू डू दिस. ओके, पोर्ट D इक्वल टू, आई हैव कनेक्टेड माई मोटर्स टू दीज फोर. अच्छा, डू नो हाउ टू राइट नंबर्स इन बाइनरी ड्यूरिंग प्रोग्रामिंग, यूज 0B इन फ्रंट ऑफ योर नंबर एंड द नंबर विल बी रीड एज बाइनरी. ओके, सो सेम नंबर जो आप लिखते हैं उसी के आगे 0B लगा दीजिए, नाउ दिस नंबर विल बी रीड एज बाइनरी. So I have connected, this is port D, 0th bit, 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th, 6th, 7th bit. I have connected my motor to these two wires and second motor to these two wires. Clear? Right now it's a 0101, so the motor start ho jayega rotate karna. ADC unit, tunicalize ADC, while loop band, main loop band. Inside while loop kya likh kyun likha hai? Kyunki wo infinite time tak run hota rahe. Inside while loop, I have written this code. S1 equal to read ADC 0. Clear? Read ADC के तरह को यूज करते हुए 0th bit पे जो sensor connected है उसकी value read कर लेगा. Don't see at this line. S2 equal to read ADC 1. Second sensor 1 पे connect किया है उसकी भी reading है, read कर लेगा. Again, don't see at this line. Now, If S1 is less than 500, S2 is less than 500. दोनों की वैल्यू 500 से कम है, इट मीन दोनों सेंसर व्हाइट पे हैं. 500 कैन बी 600, कैन बी 400, इट मे बी एनीथिंग. ओके, दोनों व्हाइट पे हैं, 0101. पोर्ट D इक्वल टू मैंने ये सेट कर दिया, मोटर्स फॉरवर्ड डायरेक्शन में रोटेट करते रहेंगे. लेट्स अज्यूम ये कंडीशन ट्रू नहीं है, इट विल कम हियर. S2 की वैल्यू तो कम है पर S1 की वैल्यू हाई हो गई, मींस S1 इज ऑन ब्लैक सरफेस. सो आई विल रिवर्स द डायरेक्शन ऑफ लेफ्ट मोटर. अभी जिस भी साइड S1 है उस टाइप के साइड के मोटर का डायरेक्शन मैंने रिवर्स कर डाला. सिमिलरली फॉर S2, लास्ट वन इज इफ बोथ द सेंसर्स इज ऑन ब्लैक, आप जो चाहते हैं आप उसको स्टॉप करना चाहते हैं, यू कैन स्टॉप द मोटर्स. इफ यू वांट कि वो क्रॉस कर जाए आप उसको क्रॉस करा सकते हैं. ओके, so just by writing this much code you can design a LFR. Pardon? Syntax में कोई चेंज नहीं. Okay. And I don't know. Same double वाला है. Okay. No, this AND is I think gate वाला AND है. But it's working. Actually, I haven't learned C, so I don't know if there is a confusion between single and double. Single AND is working. Okay. We have learned Java in our college, so I don't know. I don't have deep knowledge of C, so I can't answer your question. But you can check. Single and double both are working. I don't know difference between single and double. So this was LFR. Okay?